जय श्री कृष्ण। आज आपको घरेलू ऐसे उपाय बताऊंगी जिससे आपका सर्दी, खांसी, जुखाम, गले में दर्द एकदम से ठीक हो जाएगा। इसके लिए आपको घरेलू थोड़ा सा सामग्री चाहिए। इसके लिए आपको चाहिए थोड़ा सा इलायची, थोड़ा सा लौंग, थोड़ा सा आपको दालचीनी, थोड़ा सा काली मिर्च और अदरक। आप छोटा इलायची के 2 पीस ले लीजिएगा, लौंग का 4-5 पीस ऐसे ले लीजिएगा और दालचीनी का थोड़ा सा इतना बड़ा एक टुकड़ा ले लीजिएगा, थोड़ा सा काली मिर्च ऐसे ले लीजिएगा और अदरक के छोटा सा एक टुकड़ा ले लीजिएगा, इतना बड़ा एक टुकड़ा ले लीजिएगा। इसको आप अच्छा से कूट के 2 कप पानी लेके उसको बॉईल करके 1 कप बनाना। उसके बाद गरम गरम दिन में 2 से 3 बार पी लेना। इसको पी के आप सर्दी, खांसी, जुखाम से, गले दर्द से बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे और दवाई से भी दूर रहेंगे। आप जरूर इसको लीजिएगा और स्वस्थ रहिएगा। धन्यवाद।